अस्सलामुअलैकुम। मैंने ना कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई थी एलजी वॉशिंग मशीन की फ्रंट डोर की 17 kg वाली है ना, 17 kg। तो मसला उसका ये था कि उसकी मोटर का इशू था, बैरिंग लीक हुए, सील लीक हुई तो पानी चला गया। तो मोटर आ गई है दुबई से। तो ये पार्सल आया आज ही हमें रिसीव हुआ। ये पार्सल है, चेक कराएंगे। ये पार्सल है जी, हमें आज ही रिसीव हुआ। तो अभी हम इसकी वो करते हैं, अनबॉक्सिंग करते हैं, तो चेक करवाते हैं। मोटर आ गई है तो मशीन में लगाएंगे, इंशाल्लाह चलेगी मशीन, ओके करेंगे इसको। तो अभी हम फिलहाल ना पार्सल की हम कर रहे हैं, इसको अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। दुबई से मंगाया, लेकिन ना दिन काफ़ी लग गए हैं। काफ़ी दिन पहले वीडियो बनाई थी हमने, लेकिन वो रास्ते में कार्गो से काफ़ी मुश्किल हुई है। तो कराची आके पार्सल हमारा रुक गया है। तो अभी वहाँ से आज ही डिलीवर करके गया है। तो आज ही हमने आपको रिव्यू करवा दी। ये इसकी मोटर है, मोटर आ गई। ये है डीटी मोटर, डायरेक्ट ड्राइव मोटर इसकी आ गई। बस अब हम इसको लगाएंगे, चला के चेक करेंगे। खत्म चीज़ है ना ऊपर। चलें आज इधर पीछे लेके आएंगे, चेक करवाएंगे। पानी निकले तो फिर लेने तो पैन है शीशे वाला तो बस नहीं होता। Dentro ya fiesta se encuentra llena está poquito. जैक उतारे नीचे ले आओ, नीचे ले आओ। ले खाना
वायर में खोल रहा हूँ। अभी है ना इसके ये ना बैरिंग लीक हुए, मशीन लीक हुई है। पहले फिलहाल हम इसको चला के चेक कर लेंगे। चला के चेक करने के बाद इसका जो ड्रम है उसका वो टूल लगाएंगे इसका मुकम्मल, उसकी शाफ्ट का बैरिंग नहीं डालेंगे, सील नहीं डालेंगे। उसके बाद के प्रॉपर पानी इधर से लीक ना हो, दोबारा लीक हो गया हमारी मोटर को मसला ना पड़े, तसल्ली से चेक करके उसके बाद इसको ओके करेंगे। चलें लगाएं। तो बंद करके क्या नाम के सेंसर इसका चेंज किया है। बिल्कुल आ गया इसको चेक करने के लिए भी इसमें मुकम्मल पेज लगाने हैं। पेज बीच में कोई लूज नहीं होना चाहिए। जब ये चेक हो जाएगी अच्छी तरह से मुकम्मल करने के बाद ओके करेंगे, इसके बैरिंग नहीं डलवाएंगे, फिर इसको ओके करेंगे। बैरिंग इसमें आपने चाइना के नहीं डालने, यहाँ तो NTN के जो जापानी बैरिंग है वो डालें, या जो बाहर और भी कई कंपनियाँ, मजीद कंपनियाँ हैं जो बाहर से अच्छे वाले बैरिंग देती हैं आपको, लेकिन डालने आपने जापानी, चाइना के बैरिंग नहीं डालने। वो 3-4 माह चलते हैं, आवाज़ देना शुरू कर देते हैं, वो आपने कभी भी नहीं डालना। जाओ। अच्छा, अभी है ना हमने इसको अभी वॉश भी करना है। ये पानी के साथ आपने वॉश नहीं करना, मैग्नेट लगा हुआ है तो इसका केमिकल होता है, उससे आप वॉश कर लें। तो अभी फिलहाल हम चेक कर रहे हैं, उसके बाद जो मुकम्मल हम वॉश करेंगे, वॉश करने के बाद फिर लगाएंगे। तो ये चेक हो जाएगी ना प्रॉपर, तो बाद में इसका मुकम्मल काम करेंगे। जब इसका आप नेट टाइट कर रहे होंगे ना इस वाला ये वाला, तो अंदर से एक किसी भाई को क्या कि अंदर से ड्रम को पकड़ना, फिर ड्रम टाइट करना। इसको पकड़ के आपने इसका नेट टाइट नहीं करना, अंदर से ड्रम को पकड़ना। आपने पकड़ने के बाद फिर आपने इसको रहने को अच्छी तरह से इसको सही डाल। चलें चलें भी चलाएं, ऑन करें। ये अभी हमने स्पिन पे चला दी, ये देखें खाली स्पिन। फर्स्ट वीडियो जब बनाई थी तब भी हमने स्पिन पे चला के चेक की थी। पानी पे अभी इसलिए हम चला नहीं सकते हैं, हमारे पास पानी का ना पॉइंट इधर अंदर नहीं है। हमें बाहर पानी वाले पॉइंट पे लेके जाके फिर चेक करेंगे। वो तब चेक करेंगे जब इसके हम बैरिंग वगैरह हर चीज़ चेक कर लेंगे। उस दिन स्पिन पे चलाया था तो LE का एरर दे रहा था जो मोटर का था। अभी आए था तो अभी मोटर लगा दी, मोटर ने इसकी वर्किंग शुरू कर दी हुई है। चेक करें, ये अभी इसकी मोटर जो है वर्किंग में आ गई, ओके हो गई है। तो अभी वीडियो का इधर अख्ताम करते हैं। तो नेक्स्ट हम इसके बैरिंग वगैरह चेंज करें। ये अभी मोटर आ गई, मोटर लग गई, मोटर ओके, बैरिंग अब बिल्कुल ठीक है, अब ओके। अब हम इसकी जहाँ से वो पानी लीक हो रहा है मोटर जिसकी वजह से ख़राब होती है, वो वाला फॉल्ट ठीक करेंगे। उसके बाद मुकम्मल जब हम इसको सर्विस करेंगे, बैरिंग नहीं डाल लेंगे, सील डाल लेंगे, फिट करके ओके करके पानी पे लगा के इंशाल्लाह आपको फिर चेक करवाएंगे।